के घर के बाहर पुलिस लगा दी गई मीडिया को हटा दिया गया आज जो कुछ हुआ है राजस्थान की राजनीति में और आज स्पेशली तेरा सिविल लाइन जहां पर वसुंधरा राजे रहती है और जहां पर लगातार विधायक उनसे आकर के मिल रहे हैं वहां पर पुलिस लगा दी गई है ये तस्वीरें तो आप देख लीजिए पुलिस लगा दी गई है मीडिया को वहां से हटा दिया गया है अब ये मीडिया को क्यों हटाया है किस तरह से मीडिया वहां पर झूठी खबरें चला रहा है यह आरोप और किसी ने नहीं बल्कि वसुंधरा राजे के के घर अंदर से से बाहर निकल करके आए मीडिया ये मीडिया एडवाइजर ने यह आरोप लगाए हैं वो कर्मियों वहां पर भिड़ गए और कहा कि झूठी खबरें मत चलाओ तुम चलो मेरे साथ चलो मेरे साथ और घर के अंदर चल करके मैं तुमको दिखाता हूं और वहां पर कुछ चैनल वाले बड़े बड़े डंडे लेकर के आ गए और वहां पर माइक अपना कैमरा लगा करके घर के अंदर जब घर का दरवाजा बंद है तो डंडे लगा करके और वहां पर अंदर से खबरें देखने के लिए या यूं कहें कि अंदर कौन है यह ताका झाकी करने के लिए सारी हदें पार करते हुए नजर आए और यह सब कुछ इसलिए किया जा रहा है कि वसुंधरा राजे के घर में क्या प्लानिंग हो रही है कौन आ रहा है इसको डिकोड कर सके कि वसुंधरा राजे के खेमे में चल क्या रहा है क्योंकि लगातार खबर यह आ रही है कि वसुंधरा राजे को अगर साइड करने की कोशिश बनेगी या कोशिश की जा रही है तो ऐसे में वसुंधरा कुछ खेल कर सकती है बहुत लोग यह भी कह रहे हैं कि वसुंधरा और गहलोत कुछ और बड़ा खेला कर सकते हैं और इसीलिए वहां पर अलग अलग, अलग चैनल वहां पर जो लगे हुए हैं उनकी जो गाड़ियां वो भी वैन लगी हुई है वसुंधरा राजे के घर के बाहर बताया जा रहा है करीब चालीस विधायक वसुंधरा राजे के संपर्क में है चालीस विधायक अगर वसुंधरा राजे के संपर्क में है और ऐसे में फिर भी वसुंधरा राजे का पत्ता अगर काटा जाता है तो वसुंधरा क्या किसी और को सीएम बनने देगी क्या किसी और को मुख्यमंत्री बनने देगी सबसे बड़ा सवाल यह है और ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये कि कल राजस्थान में क्या होगा क्योंकि छत्तीसगढ़ के अंदर आप देखिए नया चेहरा लाया गया विष्णुदेव सहाय नया चेहरा और उसके बाद में मध्य प्रदेश में भी आज नया चेहरा उतार दिया गया मोहन यादव और अब राजस्थान को लेकर के सब लोग कयास लगा रहे हैं कयास लगा रहे हैं कि यहां पर भी वसुंधरा के दिन लद गए हैं वसुंधरा के दिन अब टाटा बाय बाय अब वसुंधरा की विदाई अब कोई नया चेहरा आएगा लेकिन क्या वसुंधरा बाकी दोनों राज्यों की तरह से हंसते हुए फूलों का गुलदस्ता देते हुए नए मुख्यमंत्री का स्वागत करेगी या वसुंधरा कुछ बड़ा खेला करेगी बड़ा सवाल यह अब मैं आपको दिखाता हूं वसुंधरा राजे के मीडिया एडवाइजर है महेंद्र भारद्वाज वो घर से बाहर निकल करके आए और घर से बाहर निकल करके आकर के एबीपी न्यूज के पत्रकार अभिषेक उपाध्याय उनको कहने लगे कि गलत झूठी खबरें मत चलाओ तुम्हें अगर कोई दिक्कत है तो तुम घर के अंदर चलो और घर के अंदर चल करके तुम देख लो कौन कौन है यहां खड़े होकर के झूठी खबरें मत चलाओ ये किसने कहा है वसुंधरा के करीबी वसुंधरा के मीडिया एडवाइजर महेंद्र भारद्वाज बहुत सुलझे हुए इंसान है और राजनीतिक तौर पर बहुत परिपक्व है लेकिन आज मीडिया से भिड़ गए जरा देखिए तस्वीर में ना थी थी थी। आप यार्ली आपके हाथ जोड़ता हूँ भाई ये भाई हाथ जोड़ूंगा आपके पास क्या बात कर रहे हो आप घर में आप सिक्योरिटी नहीं रहेगी कौन आ रहा है कौन जा रहा है ये तो अच्छी बात कर रही है इस तरह से प्लीज

इसका मतलब क्या है दो तरीके से समझिए पहला तरीका यह कि हो सकता है कि अंदर खाने वसुंधरा को खबर मिल रही हो कि जो विधायक यहां पर आ रहे हैं उनके घर पर प्रेशर बनाया जा रहा है और वो विधायक यहां पर पहुंच रहे हैं इस बात मौजूद मीडिया चैनल वो दिल्ली में और बीजेपी के दूसरे नेताओं को दे रहे हैं और उसके बाद में जो जो विधायक वसुंधरा से मिलने के लिए पहुंच रहा है उसके घर पर पहुंच करके प्रेशर बनाया जा रहा है कि वसुंधरा के साथ मताइए वसुंधरा का साथ छोड़ दीजिए वसुंधरा के मीडिया एडवाइजर बाहर निकल करके आकर के वो वहां पर जो झूठी खबरें चला रहे हैं ये आरोप लगा करके उनके साथ में भिड़ गए दूसरा ये कि क्या वसुंधरा खेमे के अंदर बेचैनी पैदा हो गई है जिस तरह से छत्तीसगढ़ के अंदर मुख्यमंत्री के तौर पर नए व्यक्ति को लाया गया प्रदेश में एक नए व्यक्ति को लाया गया नए विधायक को लाया गया नए नेता को लाया गया तो क्या राजस्थान में भी वसुंधरा खेमे में अब बेचैनी है कि कहीं ऐसा ना हो कि जो छत्तीसगढ़ में हुआ जो मध्य प्रदेश में हुआ वो हमारे साथ भी कर दिया जाए और ऐसे में इसका काउंटर क्या होगा क्या वसुंधरा का खेमा इसकी कोई काट निकाल पा रहा है आज की रात आखिरी रात है और आज आखिरी रात क्या खेला होगा आज क्या आखिरी रात रातों रात क्या वसुंधरा अपनी विदाई वो अपने मन में ठान लेंगे कि बहुत हुआ अब की बार विदाई होगी और कुछ नहीं कर पाऊंगी या वसुंधरा आज की आखिरी रात ये तय करेंगी कि उन्हें क्या करना है कल शाम को वसुंधरा किसी नए मुख्यमंत्री को फूलों का गुलदस्ता दे करके उनका स्वागत करती हुई नजर आएंगी या कल शाम को वसुंधरा राजे फूलों का गुलदस्ता लेती हुई नजर आएंगी सवाल अब यहां पर आकर के खड़ा हो गया है और अब केवल आज का आज की रात और कल का दिन बाकी है कल सुबह कल सुबह विनोद तावड़े राजनाथ सिंह सरोज तीनों ऑब्जर्वर वो जयपुर पहुंच जाएंगे विधायकों से मिलेंगे और विधायकों से मिलने के बाद हो सकता है कि कल शाम को ऐलान कर दिया जाए कल शाम को ऐलान नहीं तो परसों हर हाल में ऐलान होना ही है बाकी संभावना यही है कि कल जिस तरह से छत्तीसगढ़ को लेकर के शाम को ऐलान हुआ आज शाम को मध्य प्रदेश को लेकर के ऐलान हुआ और कल शाम को राजस्थान को लेकर के ऐलान कर दिया जाए तो ऐसे में वसुंधरा का अगला कदम क्या होगा वसुंधरा की राजनीति अब किस तरफ बढ़ेगी सबसे बड़ा सवाल यह है और वसुंधरा क्या ऐसे में सरेंडर के मोड में आ जाएगी या वसुंधरा बगावत भी कर सकती है राजेंद्र राठौड़ को जरा सुनिए राजेंद्र राठौड़ कह रहे हैं कि कोई मुगालते में ना रहे अगर किसी को यह लगता है कि उसकी वजह से जीत करके आए हैं तो यह उसकी गलतफहमी है वोट नरेंद्र मोदी के नाम पर बीजेपी के नाम पर मिला है ये कहने का मतलब क्या है मैं आपको आगे बताता हूं लेकिन पहले आप राजेंद्र राठौड़ को सुनिए बीजेपी है सोचता है कि विधायकों को डिटेल करके मुख्यमंत्री बन जाए ये नहीं हो पाएगा यहां पर निश्चित तौर पर जी की बात से मैं सहमति व्यक्त करता हूं किसी किसी जब हम वोट लेते हैं दुनिया के लोकप्रिय नेता नरेंद्र मोदी जी के नाम से उनकी सरकार के गरीब कल्याण के नाम से उन, वो चेहरा ही हमारा सबसे बड़ा चेहरा है तो उसके बाद भी कोई व्यक्ति ये सोचे मेरे चेहरे से किसी को मत मिले मुगालते में जरूर रह सकता है पर यह सच्चाई नहीं है बीजेपी के नेताओं का यह कहना इसका मतलब क्या है क्या वसुंधरा राजे के खेमे के नेताओं की हवा निकालना इसका मकसद है कि कहीं से भी वसुंधरा राजे का खेमा वो एकजुट ना हो और इसीलिए इस तरह की बातें कही जाए वैसे प्रेशर इस वक्त में वसुंधरा राजे के खेमे के ऊपर है इसमें कोई दो राय नहीं है क्योंकि बीजेपी ने जिस तरह से दो बड़े चांस यहां पर लिए हैं छत्तीसगढ़ के अंदर मध्य प्रदेश के अंदर इसके बाद में करीबन तकरीबन अब राजस्थान में लोग ये खुद ही मान बैठे हैं कि वसुंधरा बाहर जा रही है और इस बार कोई नया सीएम आएगा और नया सीएम भी लोग कयास नहीं लगा पा रहे कि कौन आएगा लोगों लोगों के सारे दावे लोगों के सारी प्लानिंग सब कुछ फेल होता हुआ नजर आ रहा है छत्तीसगढ़ के अंदर विष्णुदेव सहाय को सीएम बनाया किसी को अंदाजा तक नहीं था कि विष्णुदेव सहाय का नाम होगा मध्य प्रदेश के अंदर मोहन यादव को सीएम बनाया किसी को अंदाजा तक नहीं था कि मोहन यादव सीएम होगा हालांकि एक चीज मैं आपको और बताऊं ये मोहन यादव को जरूर सीएम बनाया है लेकिन उनके अगर आप बैकग्राउंड चेक करेंगे तो बहुत सारे विवाद हैं कई सारी जमीनों को लेकर के उनका नाम जो है वो सामने आया कई जमीनों के मामलों में उनका नाम सामने है और कई तरह के विवाद है कई सारे ऐसे वीडियो जिसमें बहुत आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल करते हुए नजर आ रहे हैं गालियां दे रहे हैं तो लेकिन अब चढ़ते सूरज को सब सलाम वो वाली जो कहावत है इसलिए बीजेपी के अंदर कोई कुछ नहीं बोल रहा है मोदी शाह का युग है इसलिए बीजेपी में कोई कुछ नहीं बोल रहा है लेकिन क्या वसुंधरा राजे मोदी शाह के इस घोड़े को थाम पाएगी क्योंकि एक तरह से देखें तो मोदी शाह ने एक असोमेय यज्ञ की तरह से घोड़ा छोड़ा हुआ है और उस वो घोड़ा ऐसा ही है कि जहां पर मोदी शाह का घोड़ा पहुंचता है उसके सामने सब रास्ता खाली करके खड़े हो जाते हैं साइड में शिवराज सिंह चौहान उस पर लगाम नहीं लगा पाए ना रमन सिंह रमन सिंह का तो पहले से ही नाम नहीं था खैर शिवराज सिंह चौहान को लेकर के थोड़े बहुत चीजें लग रही थी लेकिन शिवराज सिंह चौहान भी बहुत दूर खड़े नजर आए चेहरा मायूस था आज शिवराज सिंह चौहान के जरूर मोहन यादव ने पैर छुए लेकिन चेहरा मायूस था अब सवाल यह है कि आज की रात वसुंधरा राजे वो क्या प्लान कर रही होगी क्या वो भी रास्ता छोड़ करके खड़े होने की प्लानिंग कर रही होगी या वसुंधरा राजे सोच रही है कि जो काम देश भर में कोई नहीं कर पाया वो काम वसुंधरा तुम कर दो और वसुंधरा अपना नाम कर दो क्या वसुंधरा के दिमाग में यह सब चल रहा होगा क्या वसुंधरा के दिमाग में यह चल रहा होगा कि भले ही अपनी कुर्बानी देनी पड़ जाए क्योंकि तो मोदी शाह की राजनीति के सामने खड़े होकर के आज अगर वसुंधरा राजे बगावत करती है तो निश्चित तौर पर मोदी शाह भी कहीं से कोर कसर नहीं छोड़ेंगे वसुंधरा को फिर निपटाने के अंदर लेकिन एक सच्चाई यह है कि ऐसा नहीं है कि आज मोदी शाह जो कह दें या मोदी शाह जो कर दें वही अंतिम सत्य है हमने देखा है हमने देखा है अभी चार रोज पहले मोदी शाह को झुकते हुए कर्नाटक के अंदर कर्नाटक के अंदर यदुरप्पा को साइडलाइन किया गया लेकिन येदुरप्पा के सामने ही मोदी शाह को एक तरह से सरेंडर करना पड़ा और यदुरप्पा के बेटे विजेंद्र को पार्टी की कमान सौंपनी पड़ी लेकिन क्या वसुंधरा इतना दमखम दिखा पाएगी क्या वसुंधरा उस मोदी शाह के घोड़े को लगाम लगा पाएगी जो इस वक्त में जहां जहां से गुजर रहा है वहां वहां से क्षेत्रीय क्षेत्रों को साफ करते हुए निकल रहा है क्या कैलाश विजयवर्गीय क्या प्रहलाद पटेल क्या नरेंद्र तोमर क्या शिवराज सिंह चौहान क्या ज्योतिरादित्य सिंधिया सारे साफ हो गए और एक नाम तीन बार के विधायक मोहन यादव जिनका नाम बहुत सारे लोग नहीं जानते थे मैं जरूर उज्जैन में गया था तब मैंने मोहन यादव की सीट पर उनका नाम सुना था हमने उज्जैन में जब ग्राउंड रिपोर्टिंग की तब मोहन यादव की सीट के बारे में जरूर लोग कह रहे थे कि उनकी सीट कन्फर्म है क्योंकि है उनकी एक अपनी छवि लेकिन इतनी बड़ी छवि कोई नहीं कह सकता था और किसी का कोई ट्वीट तक निकल करके सामने नहीं आया जिसने कहा हो कि देखिए मैंने पहले ही कयास लगा लगाया था और मेरा जो दावा है वो बिल्कुल सटीक निकला सबके दावे फेल हो गए तो क्या ऐसे में मोदी शाह के इस घोड़े को अगर कोई लगाम लगा सकता है और बीजेपी के इतिहास में आज मौजूदा समय में मोदी शाह के सामने खड़े होकर के कोई ये अपनी उपस्थिति दर्ज करवा सकता है कि देखिए मैंने मोदी शाह को उस बेलगाम घोड़े को खूंटे पर बांध दिया और उसका नाम वसुंधरा राजे है आज की रात ये सब कुछ वसुंधरा राजे के दिलो दिमाग पर चल रहा होगा लेकिन ये केवल आज भर से तय नहीं हो पाएगा वसुंधरा राजे ने पिछले तीन चार दिनों में जितने विधायकों से मुलाकात की है वसुंधरा ने उनके दिमाग को भी टटोलने का काम जरूर किया होगा वसुंधरा के नेता समर्थक विधायक वो बाहर निकल करके ये बात जरूर कह रहे हैं कि मैडम ही मुख्यमंत्री बनेगी लेकिन मैडम वसुंधरा ये भी पढ़ रही होगी कि जब प्रेशर आएगा तो इनमें से कितने लोग ठहर पाएंगे और कितने लोग बह जाएंगे जब दिल्ली से फोन घनघनाने लगेंगे जब सीधे अमित शाह के फोन विधायकों के पास नेताओं के पास पहुंचने लगेंगे तो कितने वसुंधरा के ऐसे नेता होंगे जो फोन काट देंगे और कितने ऐसे नेता होंगे जो माई बाप मानकर के वसुंधरा का फोन ही उठाना बंद कर देंगे ये सारी चीजें हैं और इसीलिए चुनाव में जिस तरह से वोटिंग से पहले की आखिरी रात काटे की रात होती है उसी तरह से राजस्थान में आज की रात आखिरी रात वो भी इसी तरह से काटे की रात है और अब ये रात तय करेगी कि किसकी अगले पांच साल बात होगी और किसकी बात इतिहास में दर्ज हो जाएगी कौन नेता भविष्य बनेगा और कौन नेता भूतकाल का हिस्सा बनेगा ये आज की रात तय करेगी कल इस वक्त में सब कुछ ठंडा हो चुका होगा अगर कल शाम को ऐलान हो जाता है सात आठ बजे छह बजे तो इस वक्त तक सब कुछ शांत हो चुका होगा या फिर वसुंधरा ये सोच रही होगी कि अगर मुझे साइडलाइन किया जाए तो कम से कम मेरे गुट के ही किसी खासम खास को बागडोर दी जाए ताकि एक तरह से बागडोर फिर मेरे ही हाथ में रहे और वसुंधरा ये देख रही है क्या वसुंधरा के दिमाग में यह चल रहा है कि अगर मुझे भी दरकिनार कर दिया गया मेरे खेमे को भी दरकिनार कर दिया गया या जिस आदमी का नाम वसुंधरा ने ऊपर भेजा होगा उस आदमी को भी दरकिनार कर दिया गया तब क्या उन परिस्थितियों में वसुंधरा बगावत का झंडा बुलंद कर देगी सवाल फिर यह भी है क्योंकि वसुंधरा या तो खुद मुख्यमंत्री या फिर वसुंधरा का ही कोई वसुंधरा कैंप का कोई आदमी कोई नेता उसको मुख्यमंत्री तब तो हो सकता है कि वसुंधरा शांत हो जाए लेकिन अगर वसुंधरा के कट्टर विरोधी को अगर कमान सौंप दी तो फिर बहुत संभव है कि वसुंधरा झंडा बुलंद कर दे और वसुंधरा का अगर झंडा बुलंद हुआ तो फिर इसमें कोई दो राय नहीं है कि दिल्ली के लिए काम बढ़ जाएगा दिल्ली के लिए टेंशन बढ़ जाएगी मोदी शाह को फिर खुद हैंडल करना पड़ेगा क्योंकि बाकी राजस्थान के अंदर और कोई नेता ऐसा दिखाई नहीं देता है कई नेता तो इस वक्त में यही यही कह रहे हैं कि हमको तो वसुंधरा ने निपटा दिया तो जिनको वसुंधरा ने निपटा दिया और जो आज वसुंधरा की निपटाए जाने की दुआएं कर रहे हैं वो वसुंधरा क्या डील कर पाएंगे वसुंधरा को अगर कोई डील कर सकता है तो वो फिर मोदी और शाह का ही तंत्र डील कर सकता है अब देखना दिलचस्प होगा कि आज की रात वसुंधरा के दिलो दिमाग में क्या चलता है आज की रात वसुंधरा क्या फैसला लेकर के सोती है आज की रात वसुंधरा के पास में कितने नेताओं की सहमति के पत्र आ पाते हैं कितने नेता, नेताओं के फोन आप आते हैं वसुंधरा का कौन सा वो आदमी है जिसके बारे में दिल्ली उनकी राय पूछती है मोदी लेकिन आप अपने आदमी का नाम बता दीजिए या फलाने तीन आदमी हैं फलाने तीन आदमियों में से एक आदमी को चुन लीजिए या फलाने तीन आदमियों में से किस आदमी पर आपकी सहमति है ये बता दीजिए अगर ये सब कुछ नहीं हुआ अगर वसुंधरा के खिलाफ चीजें गई तो फिर बहुत हद तक संभव है कि वसुंधरा वो कर दे जो अभी तक मोदी शाह के घोड़े को लगाम लगाने का काम जो कोई नहीं कर पाया शायद वो काम वसुंधरा कर दे और वसुंधरा उस घोड़े के ऊपर बैठ जाए और उस लगाम को खींच करके वसुंधरा उस घोड़े को आगे से दोनों पैर उठा करके खड़ा करके वहां पर डांस करवा दे वसुंधरा के बारे में इसीलिए महारानी नहीं कहा जाता है वसुंधरा की राजनीति वसुंधरा की सोच समझ वसुंधरा का तौर तरीका वो अलग है आज की मौजूदा जो बीजेपी की राजनीति है उसके उलट वसुंधरा की फैन फॉलोइंग मुस्लिम तबके में भी इसीलिए है क्योंकि वहां का मुस्लिम तबका भी जानता है मानता है कि वसुंधरा का तौर तरीका क्या है वसुंधरा की राजनीति क्या है और दूसरे अगर कोई किसी को जाता तो उसकी राजनीति क्या है और मोदी शाह के दिमाग में यह भी होगा कि वसुंधरा ने अगर कुछ नहीं किया सब कुछ शांति के साथ में सब्र का घूट पी लिया तो क्या वसुंधरा को 2024 के चुनाव से पहले दिल्ली ला करके मना करके सेट किया जा सकता है या वसुंधरा 2024 के चुनाव तक के लिए सब्र का घूट पी करके इंतजार करेगी बहुत कुछ है आज बहुत सारे सवाल हैं क्या होगा इनका उत्तर कल मिल पाएगा लेकिन तैयारियां पूरी है दोनों तरफ से कमान पूरी खींची हुई है अब देखते यह है कि होता है क्या शेयर कीजिए